नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश खोत आपका स्वागत करता हूं इस सीरीज़ के 5वें वीडियो में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा अपने लाइफ के पहले रिवर राफ्टिंग एक्सपीरियंस के बारे में। मगर उससे पहले अगर आपने इस सीरीज़ के पहले वीडियोस नहीं देखे तो ज़रूर देखें। इन वीडियोस में आप देख सकते हैं हमारे हरिद्वार से लेकर चंद्रशिला समिट तक ट्रैक के एक्सपीरियंस के बारे में। ट्रैक खत्म होने के बाद हम वापस आते हुए राफ्टिंग करने के लिए ऋषिकेश रुके। राफ्टिंग में डिस्टेंस के हिसाब से अलग अलग पैकेजेस हैं। हमने 24 किलोमीटर वाला पैकेज लिया था। इसकी पर हेड कॉस्ट 1500 थी। आप अगर राफ्टिंग फर्स्ट टाइम भी कर रहे हैं मगर आपको पूरा मज़ा लेना है तो मैं ये या इससे ज़्यादा वाला ही पैकेज सजेस्ट करूँगा। ऋषिकेश से एक ही गाड़ी में टूरिस्ट गाइड, राफ्ट, कयाक और राफ्टिंग का सब सामान स्टार्टिंग पॉइंट तक जाता है और वहाँ से राफ्टिंग शुरू करके ऋषिकेश की तरफ जाते हुए ऋषिकेश के पास ही एक जगह राफ्टिंग खत्म होती है। राफ्ट में एक वाटरप्रूफ बैग में आप अपना सारा कीमती सामान जैसे कि गैजेट्स, वॉलेट, जिसको पानी से खतरा है, ये सब सामान आप उसमें रख सकते हैं। फ्लाइट शुरू होने से पहले जैसे सेफ्टी इंस्ट्रक्शन बताते हैं उसी तरह स्टार्टिंग पॉइंट पर गाइड पूरे डिटेल में सारी प्रोसेस समझाते हैं। राफ्टिंग में जो जो मुश्किल हो सकती है, जिस टाइप के एक्सीडेंट हो सकते हैं उसके बारे में बताकर उस समय क्या क्या करना चाहिए ये सब बताते हैं। ये सब डिटेल में सुनकर हम में से लोग तो कुछ ज़्यादा ही डर गए, मगर ये इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है और ये हमें एक लड़की को रेस्क्यू करने के काम भी आई। इसके बारे में देखने के लिए ये वीडियो एंड तक देखिए। और बिल्कुल ही आपको ओनली पैडल चलाना है, राइट? डोंट नहीं, मैंने अभी इसमें मेजर रैपिड आने वाले हैं, लाइक जो अभी आएगा 3 ब्लाइंड माइल, सबसे मेजर है 3 पार्ट कंटिन्यू आएंगे। उसके बाद त्रिपुरी स्टार्ट होगा, फिर उसमें उससे बड़ा आएगा रोलर कोस्टर, गोल्फ कोर्स, राइट? तो उसके लिए हमें पावर चाहिए, क्योंकि जितना हम पावर लगाएंगे उतना हमारी राफ्ट अच्छा जाएगी और सेफ जाएगी। इन केस हमने वहाँ पे पैडल नहीं चलाया, मिस हो गया तो बड़ी वेव्स आएगा, इसको हिट करके तुरंत टॉपल कर देगा, राइट? ओनली पावर, राइट? चलो मूव फॉरवर्ड। रैपिड मतलब ऐसी जगह जहाँ पानी का बहाव बहुत तेज़ है। यहाँ ऐसे सारे रैपिड्स के नाम रखे हुए हैं। यह है उसका नक्शा। Stop, please. चलो पैडल फॉरवर्ड। चलो stop. So guys, पैडल फॉरवर्ड, push. चलो move forward. राफ्टिंग में हमारे साथ 2 गाइड होते हैं। एक राफ्ट में हमारे साथ होता है और दूसरा सेफ्टी के लिए एक कयाक में अकेला राफ्ट के साथ साथ ही चलता है। Forward, push. Come on, guys, come on. Next rapid is coming, so rapids name tee off. इसके बाद 3 रैपिड बैक टू बैक आएंगे, राइट? बैक टू बैक। फर्स्ट आएगा मेजर वन गोल्फ कोर्स, सेकंड क्लब हाउस, थर्ड कैश फ्लो। तो तीनों ही मेजर है, राइट? प्लीज पावर लगाना है जब मैं बोलूँगा। और इन केस कोई गिर गया, बोट पलट गई तो प्लीज डोंट पैनिक, राइट? हमारे आगे पीछे बहुत सारी बोट है और क्लोज योर माउथ। Stop. Chalo, move forward, push. Move forward. Stop.
उनको खींचो चलो पैडल फॉरवर्ड खींचो पैडल फॉरवर्ड उनको खींचो सर खींचो चलो आप लोग पैडल बाकी लोग पैडल घुटने टेके सामिर जी घुटने टेके सामिर जी। एक रैपिड में दूसरी राफ्ट से एक लड़की गिर गई और सब लोग अलग अलग बातें चिल्लाने लगे। कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वो बहते हुए हमारी राफ्ट की तरफ आई और लकीली उसने बोट की रस्सी पकड़ ली और समीर उसे खींचकर अंदर ले पाया। बुरी पैडल पकड़े स्टॉप चलो पैडल फॉरवर्ड वो काफ़ी डर गई थी। कुछ देर तक वो हमारी राफ्ट में रुकी और थोड़ी देर बाद अपने राफ्ट में वापस चली गई। कैसा लगा गोल्फ कोर्स? कैसा लगा आपको? डोंट पैनिक, अब सेफ उसमें आ गए हम। लकी पर्सन राइट। दोनों पाँव निकालो और दोनों हाइंड वन साइड प्लीज। बाहर निकालो क्लोज योर माउथ चलो राफ्टिंग हमारे लिए एकदम शानदार ज़बरदस्त एक्सपीरियंस था। अगर मौका मिले तो मैं ये दोबारा करना चाहूँगा, बार बार करना चाहूँगा। इसके बाद हम ऋषिकेश में थोड़ा घूमे, लक्ष्मण झूला देखा, यहाँ वहाँ घूमते हुए थोड़ी स्ट्रीट आर्ट नोटिस की। और फिर हमारी ये यादगार ट्रिप ख़त्म हो गई। मुझे उम्मीद है YouTube पर इस ट्रिप के बारे में देखकर आपको भी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियोस आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और अलग अलग टॉपिक्स पर आगे भी वीडियोस देखते रहने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।